हेलो गाइस, कैसे आप सब। तो वेलकम टू आवर व्लॉग। तो आज हम पूरा सोमेश्वर आपको घुमाएंगे, वो है नासिक में। तो पूरा देखिए। ये वैसे मुझे जानते ही हो, मेरे नुका की सिस्टर, बड़ी सिस्टर। तो ये है मंदिर। करेक्ट टाइम पे बारिश आने लगी। चलो सोशल डिस्टेंस मध्ये उभे राहा। ये है मेरी बड़ी सिस्टर, ये देखो, ये भी एक बड़ी सिस्टर है। अभी हम मम्मी यहाँ पे चलो अभी मंदिर देखते हैं। तो अभी हम इधर आए हैं। इधर बहुत शांत है और सब ये रंगोली देख रहे हैं। अभी हम मंदिर के अंदर जाएंगे, अभी दर्शन लेंगे, आपको दिखाते हैं। अभी हम आपको पूरा मंदिर के बाहर का परिसर घुमाते हैं। आप रेडी हो? तो लेट्स गो। सो गाइस, अभी हम प्रदक्षिणा मारने जा रहे हैं। हाँ, पेड़ बहुत है यहाँ पे। मस्त क्लास भी है। झंडे के फूल, झंडे के वाओ। हम अभी चिंच तोड़ते हैं। इतनी सारी है। किती तोडला? हेल्प करायला येऊ का? हाडू रश्मी हाडू। हनुमान का मंदिर। तेच दाखवते। पुढे बघा फक्त दाखवतात। ते बुलबुले बघ, आपण गाडीवर बघत सांगू। हा ते सगळं घे, बुट्टेचं दुकान सगळं घ्यायचं। पेरू मला नाही करायचे, मला नुसतं मज्जा घ्यायची। हा ओलं व्हायचं फक्त। पाय ओळख आम्ही मागच्याच आमच्या पुण्या फॅमिली सोबत आलं आहे ना। आम्ही पण धक्का लावला, खाली गेला पाण्यापासून।
आता ठेवून दे. अरे मेन तर हे पप्पा मागे आपण तिथे वा पुढे पप्पा आहे ना पुढे हा काय नाही चल. अभी आ गए हम वाटरफॉल. देखो इधर की खासियत लाल पेरू, रेड पेरू एकदम टेस्टी पेड़ है. स्पीड वाढती है. वाटरफॉल. अभी हम ऊपर है, नीचे वाटरफॉल के इस जगह बहुत सारी भीड़ है और ये बहता पानी एंजॉय करते हुए लड़कियां. तो अभी हम पूरे गीले हो गए पैर. अभी हम जा रहे हैं नीचे. तो गाइस हमें अभी यहाँ से नीचे जाना पड़ता है. देखो ऐसे बट यहाँ से बहुत धीरे से संभाल कर जाना पड़ता है. व्हाट अ ब्यूटीफुल वाटरफॉल. ए दीदी इकडे बघ. वाटरफॉल. तो अभी हमने बहुत मजे किए. मोबाइल फिसलना चाहिए इसलिए मेरे हाथ में मम्मी ने ज़्यादा नहीं दिया. तभी भी अभी हम इधर से जाएंगे ऊपर और अभी जाएंगे इधर उधर घूमेंगे फिर से थोड़ा सा और घर पे जाएंगे. दीदी हाँ हाँ जादू. टच मी नॉट. डोंट टच मी. ओके आई विल टच. टिंग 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 टिंग.